आज हम बनाने वाले हैं मीठे मीठे फल। उसके लिए लिया है हमने 1 कप शक्कर, जो मैंने पहले से ही भिगो के रख दिया था, और उसमें डालने के लिए लिया है 1 से 1.5 कप आटा। आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, अगर आपको ज़्यादा बनाने हैं कम भी ले सकते हैं। और उसमें डालने के लिए लिया है हमने सूखा नारियल, जो मैंने पहले से ही कद्दूकस करके रखा हुआ था। मैंने इसको बहुत ही बारीक बारीक कद्दूकस किया हुआ है। चलिए आटा गूंदना शुरू करते हैं। अब हम इसमें डालेंगे आटा, जितना आपको ज़रूरत हो आप उतना डाल सकते हैं। और उसमें डालेंगे अब हम सूखा नारियल। आप हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। और अब हम इसमें डालेंगे जो शक्कर हमने घोल करके रखी हुई थी पहले से ही, जिससे उसकी डलिया मेल्ट हो जाए, हमने इसलिए उसको पहले से ही भिगो के रख लिया था। अब हम इसमें थोड़ा डालेंगे ताकि हमारा आटा ज़्यादा लिक्विड ना हो जाए, क्योंकि हमने थिक आटा चाहिए। अब हम इसको गूँथ लेंगे। और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे हम अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए बनाकर लेकर आएँ। और अब हम इसमें जो बचा हुआ घोल है वो ऐड कर देंगे, और इसको हम अच्छी तरह गूँथ लेंगे। और इसे हम बनाएंगे मीठे मीठे फल। आप भी घर पर ट्राई कीजिए, बहुत अच्छे टेस्टी क्रंची लगते हैं। मैंने काफ़ी बार घर पे बनाए हैं। और हमने इस आटा बिल्कुल टाइट चाहिए, बिल्कुल टाइट गूंदा हुआ। देखिए हमारा आटा हो गया है तैयार। अब हम इसको अच्छी तरह गूँथ लेंगे, और ये हमारा आटा हो गया है रेडी। और अब हम इसको रख देंगे थोड़ी देर रेस्ट के लिए, ताकि ये अच्छी तरह सेट हो जाए। और अब प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैंने अभी नया नया चैनल शुरू किया है। आप लोग हमें सपोर्ट करेंगे, हमें आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, और नई नई वीडियोस आपके लिए लेके आएंगे, अच्छी अच्छी रेसिपीज़। और अब हम इससे बनाएंगे अपने फल। हम छोटे छोटे बाइट्स में लेंगे, और इसी तरह देखिए छोटे छोटे फल हम तैयार कर लेंगे। हम इसके सभी पूरे आटे के ऐसे ही एक शेप में बना कर रख लेंगे। देखिए अब ये हमारा फल हो गया तैयार। आप भी ऐसे ट्राई कीजिए। इसमें ज़्यादा सामान की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बहुत ही कम सामान में आप इसे घर पे ट्राई कर सकते हैं, और ये खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। जैसे हम मीठी रोटी बनाते हैं, बस वैसे ही आटा आपको गूंदना है और इसको शेप दे देनी है फल की। आपके वहाँ इनको क्या बोलते हैं हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। हमारे यहाँ इनको फल बोलते हैं, आपके यहाँ इसको किस नाम से बोलते हैं। देखिए हमारे फल की कितनी अच्छी शेप आई है, और हमने ऐसे ही सारे आटे के बनाकर रख लिए हैं। अब हम इनको करेंगे फ्राई। एक लास्ट रह गया था, अब हम इनको सभी को फ्राई करेंगे। और देखिए कितना अच्छा कलर इन पे आता है। और चलिए अब हम इनको फ्राई करना शुरू करते हैं। अब मैंने पैन में तेल पहले से ही गरम करके रख दिया था, और हम इसमें एक एक करके सारे फल डालते चले जाएंगे। देखिए थोड़ा अलग अलग करके डालें, जिससे चिपके ना। और ऐसे ही हम इसमें सारे ऐड कर देंगे। देखिए हमारे फल कितने अच्छे से बाउल हो रहे हैं। अब मैंने इसमें सारे डाल दिए हैं, आप भी ऐसे ही ट्राई करना। अब हम इनको घुमाएंगे और दूसरी साइड से पलट देंगे। देखिए ये ब्राउन होने लगे हैं। आप भी ऐसे ट्राई कीजिए। जब तक ये अच्छी तरह ब्राउन नहीं हो जाते आप मत निकालिएगा। और ये हमारे थोड़ा कलर इनका आने लग गया है। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अभी हमारा न्यू चैनल है, तो थोड़ी हिचकिचाहट है बोलने में और खाना बनाने में भी। आप हमें सपोर्ट करें, थोड़ा हमें मोटिवेशन मिलेगा, ताकि हम आगे अच्छी तरह वीडियो बना के लेके आए आप लोगों के लिए। देखिए हमारे फल हो गए हैं ब्राउन, और अब हम इनको निकाल लेंगे थोड़े थोड़े करके। आप धीरे से निकालिए ताकि तेल आपके ऊपर ना गिरे। देखिए
हमारे फल हो गए हैं कितने अच्छे से तैयार, और हम इन सभी को ऐसे ही निकाल लेंगे। अब हम इसमें करेंगे जो हमने और एक्स्ट्रा बना के रखे हुए थे वो ऐड। उस आटे से काफ़ी सारे बन गए थे, तो मैंने सिर्फ एक ही प्लेट में आप लोगों को दिखाया था, बाकी साइड में रखे हुए थे। तो अब हम उनको भी उसी तरह फ्राई कर लेंगे जिस तरह हमने इनको फ्राई किया है। तो देखिए ये सारे कर देंगे हम ऐड, और हमारे फल हो रहे हैं। थोड़े अलग अलग करके डालें जिससे चिपके ना, और आप कम तेल में भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपको कढ़ाई भर के ही तेल लेना है। ऑयल बहुत कम यूज़ कर सकते हैं, बहुत ऑयल में भी फ्राई हो जाते हैं, थोड़े कम करके डालिए। और देखिए हमने कर दिए सारे ऐड। अब हम इनको भी उलट पलट कर देंगे, और जब ये ब्राउन हो जाए हम इनको निकालेंगे। देखिए हमारा कितने अच्छे बने हैं। आप घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए, बड़े टेस्टी लगते हैं। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच।